आज फिर से ट्रेन छूटते छूटते रह गई। हर बार ट्रेन पकड़ने में मैं लेट हो जाती हूँ और ट्रेन देखो अभी भी नहीं निकल रही है। ओह थैंक गॉड निकली निकली। यार सारे ट्रेन के सीट इतने कंजस्टेड क्यों होते हैं? एसी के पैसे पूरे लिए हैं पर लग रहा है एसी ही नहीं चला है, इतनी गर्मी लग रही है। ऐसे सब यहाँ पे शान शान बैठे हैं, कोई मजा ही नहीं आ रहा है। अरे सूटकेस को उठा के तो नहीं ले गया? है जगह पे है। ट्रेन निकले हुए 10 मिनट हो गया है, अभी तक कोई चाय कॉफी नहीं आ रहा है। ऊपर से मैं चिप्स कुरकुरे भी अपने साथ नहीं लेके आई हूँ, पता नहीं टाइम कैसे पास होगा। मम्मी को एक बार वीडियो कॉल करके ट्रेन दिखाती हूँ। यार अब तो पानी भी खत्म होने वाला है, अब 20 रुपए देके पानी का बॉटल लेना पड़ेगा। बहुत नींद आ रही है पर सामान छोड़ के तो सो भी नहीं सकती, जब तक स्टेशन नहीं आता उल्लू जैसे जगह रहना पड़ेगा।